الصلاة والسلام على خاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکات پر درود و سلام پڑھنے کے بے شمار فضائل اور برکتیں ہیں۔ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرا جو امتی مجھ پر ایک بار درود پڑھے گا اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل فرمائے گا، اور جو 10 بار درود پڑھے گا اللہ اس پر 100 رحمتیں نازل فرمائے گا، اور جو خوش قسمت 100 بار درود پڑھے گا اللہ اس پر 1000 رحمتیں نازل فرمائے گا۔ کتنی پیاری بشارت ہے، وہ لوگ کتنے خوش نصیب ہیں جو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنے کو اپنی عادت بناتے ہیں۔ آئیے ایک بڑی پیاری روایت میں آپ کو سناتا ہوں، انشاءاللہ ایمان تازہ ہوگا۔ اللہ کے ایک بڑے مشہور ولی ہوئے ہیں محمد بن سعید رحمۃ اللہ تعالی علیہ، کہتے ہیں کہ میری عادت تھی کہ میں روزانہ، میں نے ایک تعداد رکھی تھی، اس تعداد میں میں اپنے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھتا تھا، کام کاج میں ہوتا یا گھر میں ہوتا، لیکن میں وہ تعداد جو میں نے مقرر کی تھی میں کبھی اس کو چھوڑتا نہیں تھا، ہر روز میں اس تعداد میں درود پاک پڑھتا۔ کہتے ہیں کہ درود پاک کی برکت سے ایک دن مجھ پہ کرم ہو گیا، میں رات اپنے گھر میں سویا تھا تو میری تمنا پوری ہوئی اور میرے خواب میں میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لے آئے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نورانی چہرے کی برکت سے میرا پورا گھر جگمگا اٹھا، اور خوش نصیبی کی معراج یہ ہے کہ میرے رحیم آقا، میرے کریم مولا، معراج کے دلہا، غریب پرور، نبیوں کے سرور، رحمت عالمیاں، راحت عاشقاں، محبوب دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے مجھے ارشاد فرمایا کہ جس منہ سے مجھ پہ درود پڑھتے ہو وہ اپنا منہ قریب کرو، میں تمہارے منہ پہ بوسہ دینا چاہتا ہوں۔ قربان میں ان کی بخشش پر، مقصد بھی زبان پر آیا نہیں، بن مانگے دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سوایا نہیں۔ کہتے ہیں میرے آقا نے جب یہ فرمایا کہ اپنا منہ قریب کرو میں تمہارے منہ پہ بوسہ دینا چاہتا ہوں، مجھے شرم آ گئی، جھجک آ گئی، من کو جا تو کو جا، میں نے سمجھا کہ کہاں وہ مبارک ہونٹ، وہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مبارک لب، پتلی پتلی گلے قدس کی پتیاں، ان لبوں کی نزاکت پہ لاکھوں سلام، یہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لبائے مبارک، اور کہاں میرا چہرہ۔ محمد بن سعید کہتے ہیں کہ مجھے شرم آئی، میں نے سر جھکا لیا، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے کرم کی بارش برساتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنا چہرہ مبارک میرے قریب کر کے میرے رخسار کو بوسہ دے دیا۔
कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की इस इनायत की वजह से मेरी आंख खुल गई, मेरी सोचा जो करीब ही सो रही थी वो भी जाग गई। हम जब बेदार हुए हमारा पूरा घर मुश्क और कस्तूरी की खुशबू से मुअत्तर और मुअम्मर हो चुका था। और कहते हैं कि मेरे रुखसार से तो आठ दिन तक मेरे रुखसार से प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खुशबू आती रही। आप तसव्वुर करें ये कैसा वजीफा है, ये कैसा विर्द है जो एक गुलाम अपने आका पे दुरूद पढ़े, एक गुलाम अपने आका को याद करके सलाम भेजे और आका कितना करम फरमाएं अपने गुलाम पर, ख्वाब में दीदार भी करवाएं, जलवा भी दिखाएं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोसा भी लें, घर को भी महकाएं, रुखसार को भी खुशबूदार बना दें। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करम का दरवाजा तो खुला है। वो तो कहते हैं कि हम तो मायल का करम हैं, कोई सायल ही नहीं, राह दिखलाए किसे राह रवे मंजिल ही नहीं, कोई आए तो सही मेरे आका से मोहब्बत करके देखे तो सही, मेरे आका के प्यार में अपने आप को फना करके देखे तो सही, हुजूर की मोहब्बत में चंद घड़ियां गुजार के देखे तो सही, अपनी मोहब्बतों को मेरे आका के साथ खालिस करके देखे तो सही, अपनी मोहब्बत को मेरा प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के कदमों में डाल के देखे तो सही। वो इतने करीम हैं, वो इतने मेहरबान हैं, वो इतने शफीक हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद पढ़ने वाले के लिए उलमाए किराम ने ये लिखा है कि अगर दुरूद पढ़ने वाला मेरे आका पे दुरूद पढ़ता रहे, सलाम पढ़ता रहे, सारा दिन सारा वक्त मेरे आका पे दुरूद पढ़ते गुजार दे, दुआ मांगने का वक्त भी ना मिले, उसने जो अल्लाह से मांगना था वो वक्त भी प्यारे आका पे दुरूद पढ़ने पे लगा दे, अल्लाह से दुआ करनी थी वो वक्त भी आका अलैहिस्सलाम पर दुरूद और सलाम पढ़ता रहे, अल्लाह से मर्ज की शिफा मांगनी थी, अल्लाह की बारगाह में बीमारियों से शिफा मांगनी थी, अल्लाह की बारगाह में अपनी गुर्बत का रोना रोना था, अल्लाह की बारगाह में वाशी परेशानियों को दूर करने के लिए दुआ मांगनी थी, कोई मकरूज था उसने अल्लाह की बारगाह में कर्जे उतरने के लिए दुआ मांगनी थी, कोई औलाद का तलबदार था, कोई औलाद की नाफरमानियों की वजह से परेशान था, कोई मुकदमा बाजियों में गिरा हुआ था, अगर कोई बंदा अल्लाह की बारगाह में दुआ मांगने आया उसने अल्लाह के नबी पे दुरूद पढ़ा और दुआ का वक्त भी दुरूद पढ़ने में लगा दिया। उलमा फरमाते हैं जो बंदा दुआ का वक्त भी दुरूद में लगा देता है अल्लाह से दुआ नहीं करता, खालिक कायनात दुरूद पाक की बरकत से उसे बिन मांगे ही उसकी मुराद अता फरमा देता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे तहकीक, नारे गौसिया। ये कैसे करीम आका है कि सिर्फ दुरूद पढ़ो दुआ भी नहीं मांगनी पड़ती, मेरे आका खुद करम फरमा देते हैं फिर दीदारे मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। ये कैसी दौलत है, कसम खुदा की कायनात की सारी दौलतें लुटा कर भी अगर किसी को मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपना दीदार नसीब फरमा दें, अपने जलवे की एक झलक दिखा दें, मेरे आका अपना दीदार करवा दें, सारी जिंदगी की मेहनतें काम आ जाएं, इबादतें ठिकाने लग जाएं, नमाजें काम आ जाएं, हज काम आ जाएं, अगर मेरे आका करम फरमाएं अब सोएं आका ख्वाब में तशरीफ ले आए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमतों के दरवाजे खुले हैं, वो ज़ियारत जिससे सहाबी रसूल बनते थे उस ज़ियारत का दरवाजा तो बंद हो गया, लेकिन मेरे आका आज भी अपने गुलामों को ख्वाब में अपना दीदार करवाते हैं, आज भी मेरे आका ने ये दरवाजा खुला रखा है। इमाम मालिक रहमतुल्लाह ताला अलैह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क में इंतहा दर्जे तक पहुंचे हुए थे, ये मेरे आका से मोहब्बत भी करते थे,
आका अलैहिस्सलाम का अदब भी करते थे, तज़ीम भी इत्तेहाद दर्जे की करते थे। आपसे किसी ने पूछा था, ए इमाम, अल्लाह के नबी से इतना प्यार किया है, इतना इश्क किया है, आप मदीने की गलियों में चलते हुए दीवारों के साथ रगड़ खा के चलते थे। लोगों ने पूछा क्यों? कहते थे मुझे लगता है इन गलियों में मेरे आका के कदम लगे हैं, मैं नहीं चाहता कि मेरा कदम आका के लगे हुए कदम के ऊपर आ जाए। किसी ने कहा आप हज करने क्यों नहीं जाते? कहने लगे मैं मदीने में मरना चाहता हूं, कहीं ऐसा ना हो मैं हज करने जाऊं मुझे मौत आ जाए। इतना इश्क किया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, इतना प्यार किया, इतना अदब किया। एक बार आप हदीस सुना रहे थे, हदीस सुनाने के बाद आपने किसी से कहा मेरी कमर पे देखो ये कौन सी चीज है जो मुझे तकलीफ पहुंचा रही है। लोगों ने जब कमर से कमीज उठाई, एक पिछों ने 16 जगह डंग लगाया था, 16 जगह डंग लगाया, पिछों के काटने की तकलीफ बड़ी शदीद होती है। लोगों ने कहा हुजूर आपने पहले क्यों नहीं बताया? हम पिछू को पकड़ते उतार देते, उसने एक डंग लगाया, दूसरी जगह काटा, तीसरा डंग लगाया, चौथी जगह काटा, ये 16 डंग लगा दिए, आप बोले नहीं। आपने फरमाया तकलीफ तो थी लेकिन मेरे इश्क ने गवारा ना किया, जिस नबी का फरमान मैं पढ़ के सुना रहा था मेरे इश्क ने कहा तकलीफ बर्दाश्त कर ले लेकिन अल्लाह के नबी की हदीस की बेअदबी ना हो जाए, इसे अधूरा ना छोड़ दूं मैं। ये इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा हुजूर इतना प्यार किया है, इतनी मोहब्बत की है, इतना अदब किया है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतना प्यार किया है, क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी आपको अपना दीदार भी करवाया है? इमाम मालिक का जवाब सुनिए। आप कहने लगे कि तुम ये पूछ रहे हो क्या अल्लाह के नबी ने कभी दीदार करवाया है? खुदा की जात की कसम कभी कोई रात मेरी जिंदगी में ऐसी नहीं आई कि मैं अल्लाह का नबी का दीदार किए बगैर सो गया होगा। मुझे हर रात मेरे आका अपना दीदार अता फरमाते हैं, मैं सोने से पहले अपने नबी अलैहिस्सलाम का दीदार करता हूं फिर अपने बिस्तर पे लेटता हूं। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आता है इन्होंने जब हदीस की किताब लिखी, हदीस की किताब लिखते हुए ये अपनी किताब के अंदर जो हदीसें इन्होंने लिखी हैं, ये 2 रकत नफल पढ़ते, वुजू करते, गुसल करते, खुशबू लगाते, फिर एक हदीस जो लिखनी होती, फिर ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में इस्तिगासा करते, ये अर्ज करते कि या रसूलल्लाह मैं ये हदीस अपनी किताब में लिख लूं, अगर मेरे आका फरमाते कि ये मेरी हदीस है तो इमाम बुखारी लिख लेते, आका फरमाते कि नहीं है तो आप ना लिखते। यदि आपने जितनी हदीसें अपनी किताब में लिखी हैं उससे ज्यादा दफा आपने अल्लाह के नबी का दीदार किया है। नारे तकबीर अल्लाह, नारे रिसालत अल्लाह, हैदरी अल्लाह के नबी के दीदार की तड़प कितनी होनी चाहिए हमारे अंदर, मैं आपको एक हदीस सुनाता हूं। एक रोज एक रमजानी सहाबी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होते ही इन्होंने रोना शुरू कर दिया। मेरे आका ने फरमाया क्या हुआ? इन्होंने अर्ज किया या रसूल अल्लाह मुझे अल्लाह की जात की कसम है मैं अपनी औलाद, मैं अपने माल, मैं अपने दरबार, मैं अपने बीवी बच्चों, मैं अपने रिश्तेदार, खल के कायनात ने दुनिया में जितनी भी नेमतें दी हैं मैं इन सबसे ज्यादा प्यार आपसे करता हूं। मुझे औलाद से इतना प्यार नहीं है, मुझे घरवालों से इतना प्यार नहीं है, मैं आपको देखता हूं मेरा कलेजा ठंडा हो जाता है, मेरा दिल करता है मैं आपकी बारगाह में बैठा रहूं, मैं घर जाता हूं बिस्तर पे लेटता हूं मुझे नींद नहीं आती, मैं बच्चों को देखता हूं मुझे सुकून नहीं मिलता, मैं घर वालों से मिलता हूं मुझे चैन नहीं आता, या रसूलल्लाह मैं घर जाता हूं फिर पलट के आपकी बारगाह में आ जाता हूं फिर आपका दीदार करता हूं फिर मुझे सुकून मिलता है,
मैं इसी तरह रात दिन आपका दीदार करता रहता हूं। मेरे आका ने फरमाया, फिर रोना किस बात का है, परेशान क्यों हो? अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने सुना है कि कयामत के दिन अल्लाह पाक आपको मकामे महमूद अता फरमाएगा, जन्नत में आपके महल्लात बड़े बुलंद मकाम पे होंगे, आपका मकान, आपकी रिहाइश बड़ी ऊंची जगह पे होगी। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ये गम परेशान कर रहा है, मुझे ये दुख है कि जन्नत में तो चला जाऊंगा, जन्नत में जगह भी मिल जाएगी, लेकिन या रसूल अल्लाह दुख ये है, जन्नत में उस जगह का मैं क्या करूंगा जहां पे मुझे अपने नबी का दीदार नसीब नहीं होगा। आप कहां होंगे, मैं कहां होगा? ये गुलाम रो रहे थे अल्लाह के नबी की बारगाह में अर्ज कर रहे हैं, और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन रहे हैं। जिब्राइल अमीन अल्लाह का कुरान लेके हाजिर होते हैं और कुरान की आयतें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने गुलाम को पढ़ के सुनाते हैं। وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا, और जो अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म माने तो उसे उनका साथ मिलेगा जिन पर अल्लाह ने फजल किया, यानी अंबिया और सिद्दीक और शहीद और नेक लोग, ये क्या ही अच्छे साथी हैं। प्यारे सभी भाइयों, उसने मुस्तफा गई ये झलक देखने के लिए जो सहाबी रसूल तड़प रहे थे, जब उन्होंने ये आयत करीमा सुनी कि कयामत के दिन खालिक कायनात हर बंदे को उसी के साथ जगह देगा जिसके साथ वो दुनिया में मोहब्बत करता है। सहाबा किराम कहते हैं, जिंदगी में कभी इतनी खुशी हमें किसी बात से नहीं हुई थी जितनी इस बात से हो गई कि अल्लाह जन्नत में भी हमें अपने मुस्तफा की रफाकत अता फरमाएगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार अता फरमाएगा। हर वक्त जहां से कि उन्हें देख सकूं मैं, हर वक्त जहां से कि उन्हें देख सकूं मैं, जन्नत में मुझे ऐसी जगह प्यारे खुदा दे, सकरात में अगर रूहे मोहम्मद पे नजर हो, सकरात में अगर रूहे मोहम्मद पे नजर हो, हर मौत का झटका भी फिर मुझको मजा दे, जब हशर में आका नजर आए मुझे, काश बेसाख्ता कदमों में मेरा शौक गिरा दे। ये कैसा हुस्न मुस्तफा है, जो एक बार देखता है उसका दिल करता है मैं बार बार आका की ज़ियारत करूं, जो बार बार देखता है उसका दिल करता है मैं आका अलैहिस्सलाम को देखते ही रहूं। हजरत सुमामा बिन उसाल, ये भी सहाबी रसूल नहीं बने थे, इनको मुसलमानों ने एक जंग में कैदी बनाया और ला के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में मस्जिद नबी में इन्होंने इनको एक सबूत के साथ बांध दिया। अब ये अपने कबीले के सरदार थे, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बांध दिया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने जलवागर हैं। ये हजरत सुमामा कहते हैं, ये कहते हैं कि जब मुझे बांध दिया गया, तीन दिन मुझे बांधे रखा, मैंने कहा कि ऐसा करो तुम मेरे कबीले वालों से राबता करो, जितना माल तुम कहोगे मेरे कबीले वाले तुम्हें दे देंगे, मेरे बदले में फिदिया ले लो, मुझे छोड़ दो, अगर तुम मुझे छोड़ना नहीं चाहते फिर ऐसा करो कि मुझे कत्ल कर दो, मैं सरदार हूं, मैं तुम्हारी गुलामी में जिल्लत महसूस करता हूं, मुझसे रहा नहीं जाता, या मुझे कत्ल कर दो या मेरा फिदिया लेके मुझे छोड़ दो। कहते हैं कि तीन दिन मेरे आका आते, मुस्कुरा के मुझे पुकारते, मुझे देखते, मैं तीन दिन तक अपने आका के चेहरे को देखता रहा। हजरत सुमामा कहते हैं, खुदा की इज्जत की कसम, जब तक मैंने रूहे मोहम्मद को नहीं देखा था, कायनात के अंदर सबसे ज्यादा बोझ अल्लाह के रसूल का मेरे दिल में था, लेकिन जब मैंने ज़ियारत रसूल कर ली, अल्लाह के नबी के चेहरे का दीदार कर लिया, खुदा की इज्जत की कसम, मुझे अपनी औलाद से भी ज्यादा प्यार अल्लाह के नबी से हो गया था। कहते हैं कि मैं कलमा पढ़ के मुसलमान हो गया, यही आलम हजरत अब्दुल्लाह बिन सलाम का है। ये कहते हैं मदीने में थे, यहूदियों के बहुत बड़े आलिम थे, मेरे आका मक्के में थे,
لوگوں نے کہا کہ اس شخص نے نبوت کا دعویٰ کر دیا. عبداللہ بن سلام نے کہا نہیں نہیں, وہ مدینے میں آئے گا, میں اس سے بات چیت کروں گا, میں مناظرہ کروں گا, میں گفتگو کروں گا. میرے آقا مکے سے چلے, عبداللہ بن سلام نے لوگوں سے کہہ دیا جب وہ مدینے میں پہنچے مجھے بتا دیجئے گا, میں ان سے ملاقات کروں گا, میں ان سے نبوت کے بارے میں پوچھوں گا, میں دلائل مانگوں گا, میں ساری نشانیاں دیکھوں گا جو ہماری کتابوں کے اندر لکھی گئی ہیں. عبداللہ بن سلام مدینے کے اندر یہودیوں کے سب سے بڑے عالم ہیں, کتابیں بھی یاد ہیں, تورات اور انجیل کا علم بھی ہے, انہیں اللہ نے علم کی دولت بھی دی ہے, یہودی بھی ہیں, میرے آقا کی آمد کا انتظار بھی کر رہے ہیں. میرے آقا مدینے میں تشریف لاتے ہیں, کسی نے جا کے عبداللہ بن سلام کو بتا دیا کہ جس کا تجھے انتظار ہے وہ اللہ کے نبی مدینے میں تشریف لے آئے ہیں. عبداللہ بن سلام نے اپنا کام کاج وہیں چھوڑا. میرے آقا کی بارگاہ میں آتے ہیں, جب پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کو دیکھتے ہیں, میرے آقا صحابہ اکرام کے درمیان ایسے ہیں جیسے ستاروں کے درمیان چودھویں کا رات چمک, چودھویں کا چاند چمک رہا ہے. اور آئے آکے میرے آقا کی بارگاہ میں سوال کرنے تھے, مناظرہ کرنا تھا, لیکن لکھا یہ ہے عبداللہ بن سلام نے جب میرے آقا کا چہرہ دیکھا, ان کے ساتھ لوگ اس انتظار میں تھے, عبداللہ بن سلام ابھی سوال کریں گے, ابھی جواب مانگیں گے, ابھی مناظرہ کریں گے, لیکن عبداللہ بن سلام نے ساتھ والوں کو پکڑ کے کہا خدا کی عزت کی قسم جس چہرے کو میں دیکھ رہا ہوں, اللہ کی عزت کی قسم یہ کسی جھوٹے کا چہرہ ہو نہیں سکتا. اے اللہ کے نبی کی بارگاہ میں جا کے عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ میں مناظرہ کرنے آیا تھا, لیکن میں چاہتا ہوں کہ اب آپ مجھے کلمہ پڑھا کے اپنے غلاموں میں شامل فرما لیجئے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ تحقیق, ہر صحابی نبی. علماء کہتے ہیں, کہتے ہیں اللہ نے حسن دنیا میں بڑا بنایا. بڑی قابل تو جو بات کرنے لگا ہوں, اللہ نے دنیا میں حسن بڑا بھیجا ہے, لیکن ایک بات پکی ہے, جہاں حسن ہوتا ہے وہاں فتنے ہوتے ہیں, جہاں حسن ہوتا ہے وہاں گمراہیاں, وہاں فتنے, وہاں گناہ. دنیا میں جہاں حسن وہاں یہ سب کچھ ہوتا ہے, لیکن قربان جائیں خالق کے کائنات جس رب نے کائنات کو بنایا ہے اس کی تقسیم پہ قربان جائیں, حسن تو بھیجا فتنے بھی ساتھ آئے, لیکن جب اپنے محبوب کو حسن دینے کی باری آئی تو خالق کے کائنات نے اپنے محبوب کو حسن بھی وہ دیا جو حسن زلالت نہیں بلکہ حسن ہدایت تھا. یعنی حسین بھی ہیں ہدایت بھی دیتے ہیں, مگر نہ تو حسین وہ ہوتے ہیں جو ہدایت کے راستے سے بھٹکا دیتے ہیں, حسن تو وہ ہوتا ہے جو بندے کو کہیں کا چھوڑتا نہیں. لیکن میرے آقا کا حسن وہ حسن تھا کہ جسے اللہ پاک نے حسن ہدایت بنایا تھا. حضرت عبداللہ بن سلام نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور دیکھتے ہی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے. حضرت سمامہ بن مسال یمامی جب انہوں نے میرے آقا کے چہرے کو دیکھا, یہ میرے آقا کے چہرے کو دیکھتے ہی مسلمان ہو گئے. مسلمانوں کے پہلے خلیفہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جو یار غار بھی ہیں, یار مزار بھی ہیں, ان سے کسی نے پوچھا تھا حضور ارشاد فرمائیے زندگی میں سب سے بڑی تمنا کیا ہے؟ آپ فرمایا کرتے تھے میری زندگی کی سب سے بڑی تمنا یہ ہے کہ میرے آقا میرے سامنے بیٹھے رہے, میں چہرے مصطفیٰ کی زیارت کرتا رہا. یہ ایسا حسن مصطفیٰ ہے, یہ ایسا بے مثال حسن ہے کہ اللہ نے دنیا میں لاکھوں کروڑوں حسین بھیجے, لیکن قیامت تک ہوں گے بھی وہ حسین جو فتنے پیدا کرنے والے, لیکن میرے آقا کو اللہ پاک نے جو حسن دیا وہ حسن فتنے پیدا کرنے والا نہیں بلکہ اللہ نے اپنے محبوب کو حسن ہدایت دے کے بھیجا. جہاں حسین ہو وہاں فتنے برپا ہوتے ہیں, لیکن میرے آقا کا کمال یہ ہے جن گلیوں سے میرے آقا گزر جائے
अल्लाह उन गलियों को भी हिदायत का नूर अता फरमा देता है। वो हसीन क्या जो फितने उठा के चले, वो हसीन क्या जो फितने उठा के चले, हां हसीन तुम हो जो फितने मिटा के चले, हां हसीन तुम हो जो फितने मिटा के चले, रब के बंदों को रब से मिला के चले और जलवाए हक हमको दिखा के चले। जगमगा डाली गलियां जिधर आए वो, जब चले तो वो कूचे बसा के चले, कैसा तारीख दुनिया को जगमगा दिया, सारे आलम में कैसी जिया कर चले। मेरे आका को अल्लाह ने जो हुसन दिया वो हुसन हिदायत है, वो हुसन जो लोगों को गुमराह नहीं करता। दलाइल मनुबा में बात आती है कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्मा में बचपन का जमाना था, 2 साल की उम्र थी, हलीमा सादिया के घर में तशरीफ फरमा थे। एक रोज हजरत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आपको साथ लेकर मक्का मुकर्मा जा रही थी। रास्ते में एक मकाम पर कुछ लोग मिले, उन्होंने जब आपको देखा, 2 साल की उम्र है मेरे आका, देखते जा रहे हैं। हजरत हलीमा सादिया ने पूछा कि तुम इस बच्चे को क्यों देख रहे हो। रावी कहते हैं हबशा के वो लोग जिन्होंने तौरात पढ़ी थी, जिनके पास किताब का इलम था, मेरे आका को टिकटकी बात के देख रहे थे, लज्जत में मदहोश थे। हलीमा सादिया ने पकड़ के हिलाया और कहा क्यों देख रहे हो, 2 साल की उम्र थी मेरे आका की। उनको जब होश आया उन्होंने कहा हाजा वल्लाहि नबीउल्लाह, हमें अल्लाह की जात की कसम है अल्लाह इसको अपनी नबूवत का ताज अता फरमाएगा। करते हैं कहते हैं कि मैं मक्का मुकर्मा में रहता था, एक मर्तबा कुफारे कुरैश ने अपने एक कासिद को अल्लाह के नबी की बारगाह में भेजा, पैगाम लेके एक बंदा आया। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में मैं हाजिर हुआ, रुखे ज़ेबा पर नजर पड़ने की देर थी, ये कहते हैं मेरी नजर जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर पड़ी, मैं कासिद बन के आया था, मुझे काफिरों ने कासिद और पैगंबर बना के भेजा था, और कासिद उसे बनाया जाता था जिस पर काफिरों को एतमाद होता था, क्योंकि काफिर जानते थे अल्लाह के नबी की बारगाह में जो भी गया है, जिसने साफ नजर से उस नबी को देखा है वो कलमा पढ़ के उन्हीं का हो गया। अबू राफे कहते हैं मेरे ऊपर काफिरों को बड़ा एतमाद था, उन्होंने कहा कुछ भी हो जाए अबू राफे के दिल से कुफ्र और शिर्क नहीं निकल सकता, इसके दिल में ईमान की रोशनी नहीं आ सकती। अबू राफे कहते हैं इधर मैं चला अपने आका की बारगाह में पहुंचा, कहते हैं कि पहली नजर जब मेरे आका के चेहरे पे पड़ी मुझे पता नहीं क्या हुआ, मैं आका के कदमों में गिर गया और मैंने अर्ज की हुजूर मुझे कलमा पढ़ा के मुसलमान कर लीजिए, मैं भी मुसलमान होना चाहता हूं। हारिस बिन अमर सहाबी कहते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मीना के मैदान में तशरीफ फरमा थे, मैं हाजिर खिदमत हुआ, मैंने देखा वहां देहाती लोग भी जमा थे, मैं अब प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जो भी आता वो आपके चेहरे मुबारक को देखता और देखते चला जाता, टिकटकी बांध के देखता, फिर थोड़ी देर के बाद होश आता, उनकी ज़बान से एक ही लफ्ज़ निकलता था हाजा वजहुल मुबारक, एक ही कहता था और दूसरा कहता था हाजा वजहु नबीउल्लाह, एक कहता था ये चेहरा बड़ा मुबारक है, दूसरा कहता था तुम्हें मुबारक लगता है, मैं तो कसम उठा के कहता हूं कि ये चेहरा अल्लाह के नबी का चेहरा है। कैसा हुसन है, हुसन भी है और हुसन हिदायत भी है, गुमराह करने वाला हुसन नहीं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों
حضرت ابو رمسہ تمیمی اپنے بیٹے کو ساتھ لے کر حاضر ہوئے, لوگوں سے پوچھا کہ اللہ کے نبی کہاں ہے. جب لوگوں نے بتایا, فرماتے ہیں, خود فرماتے ہیں, کہتے ہیں کہ جب میں نے لوگوں سے پوچھا, لوگوں نے مجھے بتایا کہ وہاں پہ پیارے آقا تشریف فرما ہے. میں چلتا چلتا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچا. جب میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچا, میرے بیٹے کو یہ توقع تھی میرا باپ کافر ہے, یہ جا کے اللہ کے نبی سے جھگڑے گا, یہ جس طرح کی باتیں گھر میں کرتا ہے, یہ جا کے کوئی بات چیت کرے گا, کوئی سوال کرے گا, کوئی دلیل مانگے گا. کہتے ہیں میں اپنے بیٹے کو ساتھ لے کے گیا, قسم خدا کی پہلی نظر جب چہرے مصطفیٰ پہ پڑی, پتا نہیں کیا ہوا, ایمان کی محبت میرے دل میں آ گئی اور میری زبان سے جاری ہو گیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. میں کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا. یہ کیسا حسن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں صحابہ کرام بیٹھتے تھے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کرتے تھے. حضرت برا بن عازب کہتے تھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کوئی معجزہ لے کر نہ آتے, اللہ پاک آپ کو کوئی معجزہ دے کر نہ بھیجتا, لیکن خدا کی قسم آپ کا چہرہ ہی ایسا نورانی ہے جس کی قسمت میں بدبختی لکھی نہیں, وہ صرف آپ کے چہرے کو دیکھ لیتا اللہ اسے ایمان کی دولت عطا فرما دیتا بغیر کسی معجزے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارکہ کے بارے میں اور اتنی روایتیں ہیں جنہوں نے دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ, ان کو اللہ پاک نے ایمان کی دولت عطا فرمائی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیدار کے بارے میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے روح زیبا کے دیدار کے بارے میں صحابہ کرام کی تڑپ کیا تھی, ان کا انداز کیا تھا. حضرت ابو ہریرہ صحابہ صفہ میں سے یہ صفہ پہ بیٹھے رہتے ہیں, یہ عموماً بارگاہ مصطفیٰ میں حاضر رہتے ہیں, دیدار کے جام پیتے, پیارے آقا کے جلوے دیکھتے. ایک روز آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میں جب آپ کو دیکھتا ہوں تو میں پریشان ہوتا ہوں, لیکن آپ کو دیکھ کے میرے غم ختم ہو جاتے ہیں. میں بھوکا ہوتا ہوں تو آپ کو دیکھ کے میری بھوک ختم ہو جاتی ہے, اور میری آنکھوں میں اگر تکلیف ہوتی ہے میں آپ کا دیدار کرتا ہوں, اللہ میری آنکھوں کو ٹھٹک عطا فرما دیتا ہے. ایک مرتبہ ایک صحابی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, عرض کی یا رسول اللہ آپ مجھے میری اولاد سے بھی زیادہ پیارے ہیں, جب میں گھر جاتا ہوں آپ کی یاد تڑپاتی ہے, پھر مجھ سے صبر نہیں ہوتا, میں دیدار کرنے کے لیے دوبارہ آپ کی بارگاہ میں آ جاتا ہوں. ایک مرتبہ ایک صحابی نے پیارے آقا کی بارگاہ میں آپ کے جلووں میں گم ایسے گم ہوئے کہ آنکھ بھی نہ چپکی, ٹک ٹکی باندھ کے اللہ کے نبی کو دیکھتے رہے. پیارے آقا نے جب انہیں دیکھا, آپ نے دیکھا کہ غلام بڑی حیرت کے ساتھ, بڑے تعجب کے ساتھ مجھے دیکھ رہا ہے. پیارے آقا نے فرمایا کہ اے غلام کیا مسئلہ ہے, کیوں اس طرح دیکھ رہے ہو؟ انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, خدا کی قسم کھانا بھی کھاتا ہوں میں, ٹھنڈی جگہ پہ بیٹھتا بھی ہوں میں, ٹھنڈا پانی بھی پیتا ہوں میں, ساؤں میں جا کے بیٹھتا بھی ہوں میں, گھر میں بھی جاتا ہوں, لیکن یا رسول اللہ مجھے دنیا کی کسی چیز کے اندر ایسی لذت نہیں آتی ہے جیسی لذت اللہ مجھے اپنے آپ کے دیدار سے عطا فرما دیتا ہے. آپ کے دیدار میں اللہ پاک نے ایسی لذت رکھی ہے, یہ حسن مصطفیٰ کی نرالی شان ہے. کہ جنگ احد کا وہ واقعہ یاد کرو جب ایک صحابیہ نے, انہیں لوگوں نے کہا کہ آپ کا بھائی بھی شہید ہو گیا, بیٹا بھی شہید ہو گیا, شوہر بھی شہید ہو گیا. انہوں نے کہا مجھے بس یہ بتاؤ کہ میرے آقا کیسے ہیں. بھائی بھی شہید ہو جائے, بیٹا بھی شہید ہو جائے, شوہر بھی شہید ہو جائے, دنیا میں بچتا کیا ہے, ہم یہ کہتے ہیں. لیکن انہوں نے جب اللہ کے نبی کے چہرے کو دیکھا, انہوں نے کہا یا رسول اللہ اگر آپ سلامت ہیں, آپ کے چہرے کے دیدار کی وجہ سے اللہ میرا ہر غم دل سے مٹا دے گا, ہر رنج مٹ جائے گا, ہر غم ہیچ ہے, کمتر ہے, بس اللہ آپ کے چہرے کا دیدار نصیب فرما دے.
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کی زیارت یہ ایک ایسی نیکی ہے, ایسی بلائی جس کی مثال کائنات میں ہے ہی نہیں. آپ تصور کریں ایک بندہ ساری زندگی عبادت کرتا رہے, کائنات کے اندر وہ اللہ کے ولی بھی ہوئے ہیں جنہوں نے 40-40 سال عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی, جنہوں نے تہجد کبھی نہ چھوڑی, جنہوں نے اللہ کی عبادت کا حق ادا کرنے کی کوشش کی, جنہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کیا, جنہوں نے روزے رکھے, جنہوں نے جہاد کیا, جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے احکامات پہ عمل کیا, کسی کو اللہ پاک نے ولی بنا دیا, کسی کو قطب بنا دیا, کسی کو ابدال بنا دیا, کوئی غوثیت کے مرتبے پر فائز ہو گیا, کسی کو اللہ پاک نے غوث الاعظم بنا دیا. بنایا یا نہیں بنایا؟ 40 سال عشاء کے وضو سے فجر کی نماز, ایسے ایسے اللہ کے ولی ہوئے جنہوں نے ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے پورا قرآن ختم کیا, ایسے بھی اللہ کے ولی ہوئے جنہوں نے 2-2 ماہ تک ایک لقمہ بھی اپنے پیٹ میں نہیں ڈالا, ایسے بھی اللہ کے ولی ہوئے جنہوں نے ساری رات عبادت کی, صبح روزہ رکھا, جہاد پہ چلے گئے, رات کو واپس آئے, پھر ساری رات عبادت کی, پھر صبح روزہ رکھا, جہاد پہ چلے گئے, ایسے بھی اللہ کے ولی ہوئے ہیں. آپ تصور کیجئے گا یہ تصویر کا ایک رخ ہے, نمازیں, روزے, اور ایسے بھی اللہ کے ولی ہوئے ہیں جنہوں نے 55-55 حج بھی زندگی میں کی. حج بھی ہیں, نمازیں بھی ہیں, روزے بھی ہیں, صدقہ و خیرات بھی ہیں, عبادات اور ریاضات بھی ہیں, لیکن آپ دیکھیے ایک شخص پیارے آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے, میدان جنگ ہے, میرے آقا میدان جنگ میں, وہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں. پیارے آقا نے فرمایا کلمہ پڑھو, انہوں نے کلمہ پڑھا, گھوڑا پکڑا, اسلحہ لیا, ہتھیار پکڑا, میدان جہاد میں چلے گئے. تھوڑی دیر کے بعد صحابہ کرام ان کے لاشے کو اٹھا کے لائے کہ یا رسول اللہ یہ غلام شہید ہو گیا, چند لمحے ایمان کی حالت میں گزارے ہیں, نہ نماز, نہ روزہ, نہ تلاوت, نہ حج, نہ زکات, کچھ بھی نہیں ہے, اور ایک طرف وہ اللہ کے ولی جن کے پاس 40-40 سال رات جاگنے کا ریکارڈ, جن کے پاس ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے قرآن پڑھنے کا ریکارڈ, لیکن قیامت کے دن جب نامہ اعمال تولا جائے گا, سارے اولیاء کرام کی عبادتیں, سب کی ریاضتیں, سب کے سجدے, سب کی قربانیاں, سب کے حج, سب کی زکاتیں اگر ترازو کے ایک پلڑے میں رکھی جائیں, اور اس صحابی رسول کا ایمان جنہوں نے نہ کوئی نماز پڑھی نہ کوئی روزہ رکھا, یہ دوسرے پلڑے میں رکھا جائے, اللہ کی بارگاہ میں صحابی رسول کا ایمان بڑھ جائے گا, عبادتوں کا وزن کم ہو جائے گا. کیوں؟ کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس جو نیکی ہے وہ ساری نیکیوں پر بھاری ہے, اس نیکی کا مقابلہ دنیا کی کوئی نیکی کر ہی نہیں سکتی, اور وہ نیکی ہے ایمان کی حالت میں پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا دیدار کرنا. دعا کریں اللہ پاک ہمیں بھی دیدار مصطفیٰ کی دولت نصیب کرے. کتابوں کے اندر پڑھتے ہیں نا کہ دیدار مصطفیٰ کی جھلک اور لذت کا وہ واقعہ کہ جب یہودی بچہ بیمار ہو گیا, بستر پہ پڑ گیا, اس کے باپ نے بڑے علاج کروائے, بڑی جگہ پہ لے کر گیا, لیکن اس کو آرام نہ آیا. جب موت کا وقت قریب آ گیا, جب بچہ آخری وقت میں آ گیا, باپ نے پوچھا کہ بیٹے, ایک ہی بیٹا تھا, ایک ہی اکلوتا بیٹا تھا, کل کائنات وہی تھی,
लेकिन शिफा ना मिली। बाप ने पूछा कि बेटे कोई जिंदगी की आखिरी ख्वाहिश है? उस बच्चे ने डरते डरते अपने बाप से यह कहा, अब्बा जी मेरी जिंदगी की ख्वाहिश यह है मुसलमानों के वो नबी जिनका नाम लेना भी इस घर में गुनाह समझा जाता है, मैं उनके इश्क में गिरफ्तार हो चुका हूं, मैं उनकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो चुका हूं, अगर मुझ पे एहसान कर सकते हो तो ये एहसान करो, अल्लाह के नबी की बारगाह में जाओ और जाकर अर्ज करो आपका गुलाम दुनिया से जा रहा है, उसे आखिरी बार अपने दीदार की भीख अता फरमा दो। वो यहूदी प्यारे आका की बारगाह में आता है, आके अर्ज करता है मेरे आका, सहाबाए किराम को साथ लेकर उसके घर में जाते हैं, मेरे आका उस यहूदी बच्चे के सरहाने पे जाके खड़े होते हैं, उसे पुकार के कहते हैं देखो मैं तुम्हें अपना दीदार करवाने आया हूं। उस बच्चे ने अल्लाह के नबी का दीदार किया, रू निकल गई, ना नमाज ना रोजा ना हज ना जकात ना इबादतें, लम्हे भर का ईमान है, चंद लम्हे अल्लाह के नबी को देखा, कलमा पढ़ा, दुनिया से चला गया, चंद लम्हे हैं। उस यहूदी बाप ने कहा ये मेरा बेटा है, अमानत आपकी है, आप ले जाएं, जाके इसकी तजहीज़ और तकफीन भी करें, इसकी नमाज़े जनाजा भी पढ़वाएं, इसे मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफन भी कर दें, यह आपकी अमानत है। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब उस बच्चे को लेके चले, नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपने पंजों के बल चलते जा रहे हैं, मेरे आका पूरा कदम जमीन पर नहीं लगाते, सहाबाए किराम ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये क्या वजह है, आप पूरा कदम जमीन पर क्यों नहीं लगा रहे, क्यों आप पंजों के बल चल रहे हैं? आप सुनिए ये लम्हे भर की ज़ियारत मुस्तफा, ये लम्हे भर का दीदार रसूल कैसी सआदत मंदी की बात है। मेरे आका ने फरमाया ऐ सहाबा मेरे इस गुलाम की नमाज जनाजा में शिरकत करने के लिए अल्लाह के इतने फरिश्ते जमीन पर उतरे हैं कि मुझे जमीन पर पांव रखने की जगह भी नहीं मिल रही है। ये लम्हे भर का दीदार है। फिर मेरे आका ने जब अपने हाथों से कब्र में उतारा, सर्दियों के मौसम में मेरे आका के पेशानी मुबारक पे पसीने के कतरे आ गए। सहाबे किराम ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह ये पसीना क्यों आ गया? मेरे आका ने फरमाया मेरे इस गुलाम का इस्तकबाल करने के लिए जन्नत की हूरों का इतना रश था, उस रश की वजह से मेरे माथे पे पसीना आ गया। क्या था उनके पास? एक दीदारे मुस्तफा वाली ने की थी, प्यारे आका के दीदार वाली ने की थी। कैसा अमल है ये, कैसी नेकी है? महफिल मिलाद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आप आए हैं, अपने दिल में ये तमन्ना पैदा करें, अर्ज करें, गुजारशात करें। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी को नवाजते हैं, फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नवाजिशें ये महदूद नहीं होती, बल्कि मेरे आका ने तो ये फरमाया जिसने मुझे देखा और जिसने मुझे देखने वाले को देखा और जिसने उसे देखा जिसने मुझे देखने वाले को देखा, अल्लाह पाक सब की बख्शिश फरमा के उन्हें जन्नत में दाखिल फरमाएगा। क्या शान है सहाबा किराम की, क्या शान है। एक तो होता है अल्लाह के नबी को देखा तो जन्नती बन गए, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे देखने वाला तो जन्नती है, लेकिन जिसने मुझे देख लिया अल्लाह ने उसे ये शान दे दी है, जो उसे देखेगा अल्लाह उसे भी जन्नती बना देगा। सहाबा किराम को देखने वाला भी जन्नती है। लोगों के जहनों में खदशात हैं, वहम हैं, वसवसे हैं, और सैयद अमीर अहले सुन्नत ने कितना प्यारा अकीदा दिया है, हर सहाबी ये नबी जन्नती। अब हाथी खड़े नहीं कर रहे, कितना प्यारा नारा है, हर सहाबी ये नबी जन्नती, हर सहाबी ये नबी जन्नती, कितना प्यारा नारा है। मैं अक्सर कहा करता हूं, बड़ी काबिल तवज्जो बात है कि बंदा हज करने जाए या उमरा करने जाए, अल्लाह पाक अब सबको ले जाए, वहां खाना काबा के अंदर जो पत्थर लगा है, हजरे अस्वद लगा है,
बड़ी काबिल तवज्जो बात है। आप उस हजरत असवद को जाके देखें, बंदे के अंदर ये ख्वाहिश पैदा होती है कि मैं इसे बोसा दूं, लेकिन रश की वजह से नहीं दे सकता। बाज़ औक़ात बंदा बोसा तो नहीं दे सकता, लेकिन उलमा ने यह इजाजत दी है कि तुम बोसा नहीं दे सकते तो इतना कर लो, उसे हाथ लगाओ, हाथ लगा के अपने हाथ को चूम लो। उलमा ने यह भी इजाजत दी है अगर हाथ नहीं लगा सकते फिर ऐसा करो, अपने पास कोई चादर है, कोई छड़ी है, वो छड़ी लगाओ, उस छड़ी को बोसा दे लो, तुम्हारा इस्तेलाब हो जाएगा। अगर ये भी नहीं कर सकते अल्लामा साहब फरमा रहे हैं फिर पता क्या करेंगे, दूर खड़े हो जाएंगे और दूर खड़े होके हाथ खड़े करेंगे, क्या करेंगे, अल्लाहु अकबर कहेंगे। ये इस्तेलाब हो गया। अब आगे सुनिए, इस चीज का कोई इनकार नहीं कर सकता। मेरे आका ने फरमाया कि इस पत्थर को कयामत के दिन खालिक कायनात ये मकाम देगा, दुनिया के अंदर जिसने इसे बोसा दिया ये पत्थर उसकी सिफारिश करके उसे जन्नत में लेके जाएगा। जब उलमाए किराम से पूछा गया कि बोसा नहीं दे सके, हाथ लगाया, कहा फिर भी ये शफात करेगा, का छड़ी लगाई, का फिर भी शफात करेगा, का किसी ने दूर होके अगर हाथ खड़े कर लिए, का जिसने इस पत्थर को देखकर हाथ खड़े कर लिए, अल्लाह अकबर कहा, इस पत्थर की मोहब्बत में अपने हाथ खड़े किए, ये पत्थर कयामत के दिन उसे छोड़ेगा नहीं, अपने साथ जन्नत में लेके जाएगा। मैं अर्ज करता हूं, जब इतनी बात आपकी समझ में आ गई कि पत्थर के लिए हाथ खड़े करो, पत्थर कयामत के दिन छोड़ेगा नहीं, जन्नत में लेके जाएगा, तो जो बंदा अपने करीम आका के नाम पे हाथ खड़े करे, नारा लगाए या रसूल अल्लाह कहे, उसे कयामत के दिन मुस्तफा कैसे छोड़ के जन्नत में चले जाएंगे। हम ऐसे थोड़ी महफिलों में हाथ खड़े करवाते हैं और करते हैं। मैं यकीन है कयामत के दिन अगर हजरे असवद कहेगा कि परवरदिगार इस बंदे ने मेरी तरफ देखकर हाथ खड़े किए थे, इसे जन्नत अता फरमा, ये बाईद नहीं, मेरे आका के सहाबा अल्लाह की बारगाह में अर्ज करेंगे परवरदिगार ये हमारे नाम पे नारे लगा के हाथ खड़ा करता रहा, हम भी इसे अपने साथ जन्नत में लेके जाएंगे। आयत नहीं है। मुफ्ती अहमद यार खानी रहमतुल्लाह ताला अलैह पता क्या लिखते हैं, कमाल की बात आपने लिखी है, मजा आ जाएगा आपको सुनकर। आपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु, इनको उलमाए किराम ने इनके बारे में लिखा है कि सबसे ज्यादा हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु की इज्जत का दिफा किया जा रहा है, सबसे ज्यादा इनके बारे में शैतान ने कई वसवसे लोगों के दिलों में डाल दिए कि अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु ताला के बारे में तरह तरह के शैतानी वसवसे लोगों के दिलों में आ गए, लोग इतराजात भी करते हैं, बातें भी करते हैं, लेकिन अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु ताला की शान पर और इनकी नामूस और इज्जत की हिफाजत पर हकीम उल उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह ताला अलैह इनको अपने आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह अकीदत और मोहब्बत थी, लेकिन आपके सहाबा से भी बड़ी मोहब्बत थी। इन्होंने हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु ताला की शान में एक किताब लिखी, अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु ताला अन्हो एक नजर में, अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु ताला अन्हो पर एक नजर, इन्होंने ये किताब लिखी।
जब फर्क अतर किताब लिख चुके तो कहते हैं कि मैं जिस दिन किताब मुकम्मल हुई रात को मैं सोया मेरी किस्मत जाग गई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे ख्वाब में तशरीफ लाए और लबाए मुबारका को जुम्बश हुई, फिर फूल झड़ने लगे। मेरे आका ने फरमाया कि ए अहमद यार, तूने मेरे सहाबी की इज्जत बचाने की कोशिश की है, अल्लाह दुनिया और आखिरत में तुझे इज्जत अता फरमाएगा। कैसे हो सकता है कि आप सहाबे किराम के नाम पे नारा लगाएं और सहाबे किराम हमें भूल जाएं। दुनिया और आखिरत की इज्जत चाहते हो तो सहाबे किराम से प्यार करो। अमीर अहले सुन्नत ने अकीदा हमें दे दिया है नारे के अंदर। क्या नारा है, जरा आवाज से लगाया जाए। सारे एक दफा जब आवाज होकर नारा लगाना है, हर सहाबी ये नबी, हर सहाबी ये नबी, हर सहाबी ये नबी, हर सहाबी ये नबी, सब सहाबियात भी, सर सहाबियात भी, हर सौदाए नबी, वालदेन मुस्तफा। हमारा यह अकीदा है कि हर सहाबी ये नबी जन्नती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीदार वाली नेकी ऐसी नेकी है जो सहाबा किराम के बाद किसी को नहीं मिली। उलमा फरमाते हैं कि मेरे आका दुनिया में आए, सारा कुछ छोड़ के चले गए, एक सहाबी बनाने वाला शर्फ मेरे आका अपने साथ ले गए। ये नेकी वो नेकी है, जो कर गए वो कर गए। दुनिया के अंदर वली तो बन सकते हैं, कुतुब तो बन सकते हैं, अब्दाल तो बन सकते हैं, लेकिन मेरे आका के तशरीफ ले जाने के बाद सहाबी कोई नहीं बन सकता। फिर हमारे दिलों में सहाबा की मोहब्बत कैसी होनी चाहिए? ऐसी होनी चाहिए जैसी अमीर अहले सुन्नत हमें पिला रहे हैं। दावत इस्लामी के दीनी माहौल में सहाबा किराम की मोहब्बत, अहले बैत अतहार की मोहब्बत, अजवाज पाक की मोहब्बत, औलिया की मोहब्बत, उलमा की मोहब्बत, अल्लाह के बंदों की मोहब्बत धोल धोल के पिलाई जाती है। अल्लाह के फजल से आपको दावत इस्लामी में बेअदबी नजर नहीं आई। अमीर अहले सुन्नत का अदब एक मैं झलक पेश करूं आपके सामने। अमीर अहले सुन्नत कितना अदब करते हैं उस चीज का, जिस चीज को मेरे आका से निस्बत हो जाए। हम लोग तो सोचते ही रहते हैं ना, अमीर अहले सुन्नत ने जब यह हदीस बयान की ना, हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि मेरे आका इशार करते थे, यानी लोगों को अपने ऊपर तरजीह देते थे। कोई भी चीज होती मेरे आका इशार करते। हम एक हदीस सुनते आ रहे हैं, मेरे आका की बारगाह में दो मिसवाकें पेश की गई और मेरे आका ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मिसवाक खुद रखी, एक अपने गुलाम को दे दी। हदीस हम इस तरह बयान करते हैं उर्दू में कि जो मिसवाक सीधी थी बिल्कुल वो अपने गुलाम को दे दी, जो टेढ़ी थी वो खुद रखी। अमीर अहले सुन्नत के सामने जब यह हदीस पाक बयान की गई, आपने फरमाया मेरा इश्क ये गवारा नहीं करता कि जिस चीज को मेरे आका अपना बना ले वो टेढ़ी कैसे हो सकती है। मेरे आका की बारगाह में आ भी गई, मेरे आका ने उसे अपना भी लिया। टेढ़ा होना तो एक ऐब है, मेरे आका ऐबदार चीज को भी अपना ले ऐब खत्म हो जाते हैं, ये टेढ़ी कैसे हो गई। अर्ज किया गया हुजूर फिर हदीस भी तो बयान करनी है, हम इश्क के बंदे हैं क्यों बात बढ़ाई है। ये इश्क वाले ही जवाब दे सकते हैं। आपने सुना मैं पता है क्या बयान करता हूं, मैं कहता हूं मेरे आका की बारगाह में दो मिसवाकें पेश की गई जो बिल्कुल सीधी खड़ी थी, वो मेरे आका ने अपने गुलाम को दे दी, और जो मेरे आका की तरफ झुकी हुई थी वो मेरे आका ने खुद पसंद फरमाया।